बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर तनवीर आपके सामने हाजिर खिदमत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा लेक्चर है वो हमारे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि पहले जितनी भी हमारी वीडियो बनती रही हैं हमने मोस्टली बीए का जो कोर्स था पार्ट 1 और पार्ट 2 का, उसके हवाले से हमने वीडियो बनाई थी और ग्रामर के हवाले से। लेकिन हमने पहले किसी भी वीडियो में स्पोकन के हवाले से वो चीज़ें बच्चों को इंट्रोड्यूस नहीं करवाई, जिसकी बिना पर बच्चे जो है वर्ड को खुद बना सके और प्रोनाउंसिएशन कैसे करते हैं ये चीज़ें। इंडिया में ये चीज़ें जो कराई जा रही हैं, मगर वो अपनी जुबान हिंदी का भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं। वहाँ पर ऐसे ऐसे लोग हैं जो तकरीबन 1.5 करोड़ को जैसे भी ज़्यादा उनके सब्सक्राइबर हैं। क्या वजह है कि पाकिस्तान में ये कोई चीज़ नहीं करवा रहा। हमने सबको रिसर्च किया है, मगर इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश होगी उन सबको हमने बीट करना है। और इंशाल्लाह हम अपने मुल्क के लोगों को ये चीज़ें जब सिखाएंगे तो अंग्रेजी जितना आसान सब्जेक्ट कोई नहीं है। आपको वर्ड बनाने में हमें बचपन से कहा जाता है जी, छोटी क्लासों से मतलब कि जी स्पेलिंग याद करें याद करें। अगर आप स्पेलिंग याद करेंगे तो रट्टा है। तो ग्रामर में भी हम यही बात करते हैं कि जो चीज आप समझे नहीं वो भी रट्टा है, तो स्पेलिंग का भी रट्टा लगवाया जाता है। मजा तो फिर है ना, आपको वर्ड खुद बनाना है, स्पेलिंग खुद बनाने हैं। जब आपको ये चीजें आ जाएंगी तो ना तो स्पेलिंग की गलती हो सकती है, ना ही स्पोकन में कंफ्यूजन हो सकती है, और ना ही रीडिंग में कंफ्यूजन हो सकती है। आप गलत लफ्ज पढ़ ही नहीं सकते, आपका प्रोनाउंसिएशन भी कमाल का बनेगा। तो आज का हमारा जो पहला लेक्चर है, तो इंशाल्लाह इस तरह हमारे सारे लेक्चर चलेंगे, एक से बढ़कर एक टेक्निक आपके सामने आएगी। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं अल्फाबेट। हमारे टोटल जो अल्फाबेट्स हैं वो कितने हैं? 26। इन 26 अल्फाबेट में पहले इसको रीड कर लेते हैं। ABCDEFGHIJKLMN OPQRSTUVWXYZ 26 बन गए। ये है हमारे अल्फाबेट्स। इनमें से 5 जो है वो वावल है। AEIOU ये 5 हमारे वावल हैं, और बाकी हमारे कॉन्सोनेंट हैं BCDFGHJKL MNPQRSTVWXYZ ये 21 हमारे कॉन्सोनेंट हैं। अब आगे देखते हैं, ये जो हमारे कॉन्सोनेंट है ये है 21, लेकिन इनकी जो साउंड है ये 24 साउंड देते हैं। है ये 21 लेकिन साउंड 24 देते हैं। इसी तरह वावल हमारे टोटल है 5, लेकिन इनकी जो साउंड है 20 है। तो टोटल जो है कॉन्सोनेंट और वावल मिलकर ये जो साउंड बनाते हैं 44 साउंड है इनकी। अब ये देखें, ये तो आपको क्लियर हो गया। अब आगे क्या देखना है हमने कि ये जो ए है, ए की तकरीबन मोर देन 10 इनकी साउंड बनती हैं। कहां कहां पर ए अपनी साउंड दे रहा होता है, कहां पर ए आ की आवाज दे रहा है, कहां पर ए की आवाज दे रहा है, कहां पर ए की आवाज दे रहा है, ये साउंड भी। और उसके अलावा समटाइम ऐसा होता है कि कोड होता है। व्हाट इज कोड? कोड क्या होता है? कोड में ये होता है जैसे एक लफ्ज है EIGHA, ये 4 मतलब कोड। व्हाट इज कोड? ये होता है अ ग्रुप ऑफ लेटर विच गिव्स वन साउंड। मतलब वन साउंड जो देता है उसको हम कोड का नाम देते हैं। जैसे EIG ये 1 साउंड देगा, एक साउंड। EIG किसकी साउंड देगा? एक ही साउंड देगा, एक साउंड। इसको हम कोड का नाम देते हैं। इस TIUN ये 4 लेटर का कॉम्बिनेशन है, इसको भी हम कोड कहेंगे, क्योंकि ये भी जो है ग्रुप ऑफ लेटर्स है। और वो ग्रुप ऑफ लेटर जो एक साउंड दे उसको हम कोड का नाम देते हैं। अब आगे देखते हैं तो आगे ये साउंड कैसे होती है। देखिए ए, यहां पर पूरा एक साउंड दे रहा है EIGHA। अगर हम इसके साथ टी लगाएंगे तो 8 बन जाएगा, और वाई लगाएंगे तो 80 बन जाएगा। इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ए की जो है साउंड के मतलब सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ए की। हमारे जो वावल है ये शॉर्ट साउंड भी देते हैं और लॉन्ग साउंड भी देते हैं। ये जो साइन है ऊपर ए का,
ये डिक्शनरी में देखेंगे तो ये साउंड शो करेगा कि ये शॉर्ट साउंड वाले हैं, और ये जो साउंड है, ये जो सिंबल है, ये शो करेगा लॉन्ग साउंड। अब जो हमारी लॉन्ग साउंड कौन से होते हैं, हमारे जो वावल लॉन्ग साउंड कौन से देते हैं और शॉर्ट साउंड की साउंड क्या होती है? जो शॉर्ट साउंड होती है ये हाफ साउंड को कहते हैं। जैसे कि ये देखिए 88, यहां पर ए जो है ये अपनी हाफ साउंड दे रहा है 88, AM M, AN N, इस तरह AB F, AS S, AP F, AG F। ये ए जो है अपनी हाफ साउंड दे रहा है, इसको कहेंगे शॉर्ट साउंड ऑफ ए। इस तरह ई की होती है, आई की होती है, वो सब स्टेप बाय स्टेप हम लेक्चर में लाएंगे। अब ये आगे देखें, ये 80, और अगर 80 ऐड है या यहां पर हमने ई का इजाफा कर दिया, अब क्या होगा? यहां पर ऐड है, ये बन गया 8। ये क्यों 8 बना? अब ए की यहां पर लॉन्ग साउंड आएगी, कैसे आएगी ए की लॉन्ग साउंड? अब देखें, ये भी वावल है, ये भी वावल है। कोई भी वर्ड जो वावल ई पे खत्म हो, तो जब वो वावल ई पे खत्म होगा मतलब दो वावल के दरमियान कोई भी कॉन्सोनेंट आ जाए, जब कॉन्सोनेंट आएगा और आखिरी वावल ई का होगा, तो ये कॉन्सोनेंट से पहले का जो वावल है, जैसे ए है, तो ये अपनी लॉन्ग साउंड देगा ए की। यहां पर ए की अपनी लॉन्ग साउंड, लॉन्ग साउंड कहते हैं जो वावल की असल साउंड होती है वो। अब यहां पर ए की लॉन्ग साउंड, ए पूरी साउंड आएगी 8, एट 8। इस तरह फिर देखें, ई या ई जो है यहां पर साइलेंट बन जाएगा AM M। अब यहां पर AM ई आ गया, तो ए की लॉन्ग साउंड क्या बनेगी? एम। ये ई साउंड साइलेंट होगी, ए की लॉन्ग साउंड आएगी एम। एन, ANE एन, एब, ABE एब, AS एज, ASE एज, AP एप, APE एप, एप एप साउंड कैसे चेंज हो रही है? AG एग, AGE एज। यहां पर एक टेक्निकल पॉइंट आ गया, यहां पर जी गाफ की बात दे रहा है, यहां पर जीम की बात दे रहा है। हमें कैसे पता चलेगा कि कहां पर जी गाफ की बात देगा, कहां जीम की? ये आगे लेक्चर, नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। तो एक बात जेल में, आखिरी जिस वर्ड के आखिर में जी आएगा, जी हमेशा आखिर में अगर आएगा तो ये गाफ की बात देगा। अगर जीम के, जी के बाद जी आ जाएगा, ई आ जाएगा, जी के बाद ई आ जाएगा, तो ये हमेशा जीम की बात देगा। ये देखिए एग, एज, और ए की लॉन्ग साउंड एज। नेक्स्ट देखिए, ये देखिए 88, इसके साथ मैंने एम कॉन्सोनेंट का इजाफा किया, तो ये बन गया मैट। इसका AM M, एन का इजाफा किया नैम, AN N, पी का इजाफा किया पैन, AB एब, एन का इजाफा किया नैब, AS एज, जी का इजाफा किया गैस बन गया। AP एप, जी का इजाफा किया, तो ये गैप, ये ए की शॉर्ट साउंड चल रही है। जब दो कॉन्सोनेंट के दरमियान वावल आ जाएगा तो वो वावल अपनी शॉर्ट साउंड देगा, ये शॉर्ट साउंड चल रही है। इस तरह BAG बैग, ठीक है, ये BAG AG एग, BAG बैग। अब आगे मजीद देखिए, अब हमने इन्हीं वर्ड के आखिर में ई लगाना है। जब यहाँ पर मैड है, अगर इसके साथ ई का इजाफा कर दिया, तो यहाँ पर जो ई है, ई की अपनी कोई साउंड नहीं होगी। ये होता है मैजिक का रोल प्ले कर रहा है ई की अपनी कोई साउंड नहीं होगी। ई क्या कर रहा है? ई ए को उसकी असल आवाज दे रहा है, ई ए को उसकी जो जेन्युइन साउंड है वो दे रहा है। अब क्या होगा? ये मैट है, ये बन गया मेट, मैट मेट। ये ई ए अपनी पूरी साउंड दे रहा है नैम। अब यहां पर ई की वजह से ए पूरी साउंड देगा तो बन जाएगा नेम, NAME नेम, PAN पैन, PANE पेन, पैन पेन, नैब नेब, गैस गेज, GAP गैप, गेप गैप गेप। ये ई की साउंड नहीं होगी। ई क्या मैजिकल रोल प्ले करते हैं, ए की असली आवाज देता है। फिर BAG बैग, यहां पर फिर देखिए BAG बैग, यहां पर बेज, बेज बन गया, बी ए अपनी पूरी साउंड है बेज। तो आपने ये देखा कि किस तरह। इसी तरह अगर हम देखें, यहां पर ये नेक्स्ट लेक्चर में लेके चलेंगे। एक मैं एग्जांपल देता हूं, देखें यहां पर जैसे है UT, यू आ गया तो UT, UP आ गया तो UP अप, यहां पर यू शॉर्ट साउंड दे रहा है। अगर यहां पर मैं ई लगा लूंगा तो यू की साउंड पूरी चलेगी। ई जो है ना इसकी असल साउंड को ले आएगा, यूब बन जाएगा। इसको नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आज का थोड़ा सा लेक्चर और बढ़ा दें, थोड़ा टेक्निकल चीजें मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहां देखें, मैं कोड की बात कर रहा था,
जैसे कि ये देखें EIGH कोड क्या होता है, मैंने कहा कोई भी ऐसा वर्ड, मतलब ग्रुप ऑफ लेटर, कोड मीन्स अ ग्रुप ऑफ लेटर विच गिव्स वन साउंड, ऐसा ग्रुप जो एक साउंड दे उसको हम कोड का नाम दे रहे हैं। तो किसी भी वर्ड में EIGH का इकट्ठा ग्रुप आएगा, ये ग्रुप जहां भी आएगा ये ए लॉन्ग साउंड, एक ही लॉन्ग साउंड देगा, एक ही लॉन्ग साउंड देगा। तो क्या बनेगा ए, ये क्या साउंड दे रहा है ए, जो मैं कहा था मोर देन 10 साउंड चल रही है एक ही, ये इस तरह चलती है, आगे आगे बढ़ेंगे हम। ए EIGH ए, अगर मैंने टी लगा दिया, टी लगा दिया तो बन गया 8, अगर इसके साथ मैंने वाई का इजाफा कर दिया तो बन गया 80। इस तरह देखें 50, 60, 90, 20, ठीक हो गया। तो इस तरह अब एक और भी चीज ध्यान में रखें, यहां पर वाई का है, वाई का भी शॉर्ट सा मैं लेक्चर देते जाऊं। वाई अपनी 3 साउंड देता है, वाई की 3 साउंड, एक जहां पर वाई जो है वो ये की साउंड देता है, एक जहां पर जो वाई है वो आई की साउंड देता है, एक जहां पर जो वाई है वो ई की साउंड देता है। तो इसका भी लॉन्ग लेक्चर हम बाद में रखेंगे, अभी शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन दे रहे हैं आपको कि अगर शुरू में वाई आ जाए तो ये वाई जो है ये की आवाज देगा, अगर एंड में आ जाए तो ये 2 आवाज देगा, या ई की या आई की। अब ई की आवाज कहां होगी और आई की आवाज, अगर आपका जो वर्ड है वन साउंड है, वन साउंड है, वन सिलेबल वर्ड है, तो वो उसके आखिर में अगर वाई आएगा तो वो आई की आवाज देगा, माई, माई, बाई, ठीक हो गया, काई। तो ये देखें वन साउंड है, हमारे हॉर्न जब एक जगह खुलेंगे तो ऐसे वर्ड को हम वन साउंड या वन सिलेबल वर्ड कहेंगे। तो अगर ऐसे वर्ड में आखिर में वाई आएगा तो ये आई का साउंड देगा। और अगर जो है हमारा जो वर्ड है 2 सिलेबल वर्ड है, 2 साउंड देने वाला वर्ड है, जैसे ब्यूटी, ब्यूटी, ब्यूटी को देखें ब्यूटी 2 टाइम हमारे हॉर्न खुल रहे हैं, तो फिर अंत पे वाई आएगा तो वहां पर वाई ई की साउंड देगा, ब्यूटी। 60 यानी 6 वन साउंड, टी 2 साउंड हो गई, तो यहां पर टी वाई ये किसकी साउंड दे रहा है, यहां पर ये ई की साउंड दे रहा है। तो इसी तरह हम ये अलग अलग लेक्चर में भी लाएंगे इसको, इसके अलग अलग लेक्चर रखेंगे। तो इसी तरह जो है हमारा मैंने कहा था यूपी, अब तो ई लगाने यू बन जाएगा CU। इसी तरह जो चलता है कि सी जो है, सी कहां पर काफ की आवाज देता है, कहां सीन की आवाज देता है। तो इस तरह ये स्मार्ट टेक्निक्स हैं, जब सारी टेक्निक्स आपकी अवेयरनेस में आ जाएगी तो किसी भी जगह ना तो रीडिंग में आप कंफ्यूज हो सकते हैं ना प्रोनाउंसिएशन में होंगे। तो ग्रामर तो हम करवा ही रहे हैं, पर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं स्पोकन में भी आगे हैं। अगर हमारी ये वीडियो आप मुसलसल से देखते रहेंगे तो मैं गारंटी कहता हूं कि आपको अंग्रेजी में कोई भी मार नहीं दे सकता। हमने इंडियन को शिकायत देनी है। तो अगर BA के हवाले से हमारी क्लासों के जो चल रही है नोट्स, वो अगर कोई नोट्स लेना चाहता है तो फिर हम ग्रामर की भी उसको सपोर्ट दे रहे होते हैं। वो हमारे स्क्रीन पर जो दिए हुए नंबर है उन पर रब्ता कर सकते हैं, और वो बच्चे जो ऑनलाइन क्लासेस भी लेना चाहें वो रब्ता कर सकते हैं। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।